तो दोस्तों आज के इस टेक वीडियो के अंदर हम एनवीडिया के एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में बात करने वाले हैं जिसके थ्रू आप एक ही क्लिक से अपने वॉइस में से जो नॉइस है वो नॉइस को आप रिड्यूस कर सकते हो या पूरी तरीके से उसको आप निकाल सकते हो। दोस्तों ये सॉफ्टवेयर इतना पावरफुल है कि इसके बारे में मैं क्या ही बताऊँ, क्योंकि मैं पिछले एक वीक से इसको कंटिन्यूसली यूज़ कर रहा हूँ और मेरा जो काम है वो इतना आसान बना दिया इस सॉफ्टवेयर ने कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। वैसे नॉइस रिडक्शन करने के लिए या फिर वॉइस की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए या फिर गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग एंड वॉइस ओवर करने के लिए कौन सा माइक्रोफोन यूज़ करना चाहिए, ये सब टॉपिक के बारे में मेरे चैनल के ऊपर ढेर सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। और अगर आप भी इंटरेस्टेड हो वो टाइप के वीडियो देखने में तो उसका जो लिंक है वो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन के अंदर या फिर ऊपर आई बटन में आपको दिलवा दूंगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एनवीडिया के वो सॉफ्टवेयर के बारे में जिसके थ्रू आप सिर्फ एक ही क्लिक से, बिलीव मी गाइस, सिर्फ एक ही क्लिक से आप अपने वॉइस में जो भी नॉइस क्रिएट हो रहा है उस नॉइस को आप रिड्यूस कर सकते हो। तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। सो हे एवरीवन, दर्शन इज हियर एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स जंप इनटू द वीडियो। तो दोस्तों हम यहाँ पे बात कर रहे थे एनवीडिया के ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर के बारे में, जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो ये ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर के अंदर आपको एक छोटा सा माइनर चेंजेस करना है, जहाँ पे आपको यहाँ पे एक माइक्रोफोन का सेक्शन दिया है, जहाँ पे आपको यहाँ पे माइक्रोफोन है वो माइक्रोफोन आपको यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। तो मेरे केस के अंदर मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ माइक्रोफोन ब्लू स्नोबॉल आइस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको इफेक्ट दिया है, तो इफेक्ट के अंदर आपको यहाँ पे नॉइस रिमूवल लिखा हुआ है, इसको आपको टिक कर लेना है। टिक करने के बाद आप यहाँ से नॉइस रिमूवल को आप ऑन या ऑफ भी कर सकते हो। अगर आपको नहीं यूज़ करना है तो ये इफेक्ट को आप यहाँ से बंद कर सकते हो। एंड अगर आपको यूज़ करना है इस इफेक्ट को तो आप यहाँ से उसको टर्न ऑन कर लोगे। एंड देन आप यहाँ पे नीचे स्ट्रेंथ जो है वो देख सकते हो कि आपको कितना स्ट्रेंथ, इसका नॉइस रिमूव करने का जो स्ट्रेंथ है वो कितना आपको यहाँ से रखना है, ठीक है। तो मैं अब फिलहाल इसको बाय डिफ़ॉल्ट कंडीशन के ऊपर मैं छोड़ रहा हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद हम इसको मिनिमाइज़ कर देंगे। यहाँ से मिनिमाइज़ करने के बाद हम जाएंगे यहाँ पे हमारे ऑडियो इंटरफेस के अंदर, जिसका नाम है एडोबी ऑडिशन, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे ये काम करना है कि हमारा जो मतलब जो माइक्रोफोन है वो माइक्रोफोन को यहाँ पे हमें सेटअप करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम जाएंगे यहाँ पे एडिट के अंदर, और एडिट के अंदर हम जाएंगे यहाँ पे प्रेफरेंस के अंदर। इसके अंदर हम यहाँ पे आएंगे जनरल के अंदर, और जनरल के अंदर यहाँ पे ऑडियो हार्डवेयर के अंदर आएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट इनपुट के अंदर, तो डिफ़ॉल्ट इनपुट के अंदर हमें यहाँ पे माइक्रोफोन और साथ में लिखा होगा एनवीडिया ब्रॉडकास्ट, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा ब्लू स्नोबॉल जो आइस है वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा था पहले, मगर अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे माइक्रोफोन जिसका नाम है एनवीडिया ब्रॉडकास्ट। मतलब कि ये कोई माइक्रोफोन नहीं है, ये एक सॉफ्टवेयर ही है। तो यहाँ पे आपके माइक्रोफोन के पास में एनवीडिया ब्रॉडकास्ट ऐसे आपको दिख जाएगा, तो आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो अभी हम रेडी हो चुके हैं हमारा वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए। तो चलिए यहाँ पे रेड बटन के ऊपर क्लिक करके हम हमारे वॉइस को रिकॉर्ड करके मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। So hey everyone, Darshan is here and welcome back to the channel. I hope you all are doing well. तो दोस्तों एज ए डेमो पार्ट मैंने इस वॉइस क्लिप को यहाँ पे रिकॉर्ड किया है, कैप्चर किया है, एंड इसके बाद हम यहाँ पे इसको प्ले करके देखेंगे कि इसके अंदर कितना बैकग्राउंड नॉइस इसने कैप्चर किया है। सो हे एवरीवन, दर्शन इज हियर एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। तो जैसे कि दोस्तों आपने देखा यहाँ पे वॉइस क्लिप के अंदर कहीं पे भी आपको थोड़ा सा भी, मतलब कि थोड़ा सा भी आपको यहाँ पे जो नॉइस है वो नॉइस यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, इस जो वॉइस क्लिप है वॉइस क्लिप को मैं यहाँ पे सेव कर रहा हूँ। एंड सेव करने के बाद हम हमारे जो माइक्रोफोन है, यानी कि हम जो नॉर्मल तरीके से माइक्रोफोन को यूज़ करते हैं वो तरीक़ों से मैं आपको जो वॉइस है वॉइस को कैप्चर करके आपको बताता हूँ कि उसमें कितना जो बैकग्राउंड नॉइस है वो बैकग्राउंड नॉइस वहाँ पर वो कैप्चर करता है। ओके तो गाइस यहाँ पे इस क्लिप को मैंने सेव कर दिया है। अभी हम इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे, मतलब कि इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद हमारा जो सेटिंग्स है वो सेटिंग्स को हम यहाँ से थोड़ा बदल देते हैं, ठीक है। तो इस बार हमारा जो माइक्रोफोन है वो माइक्रोफोन को हम यहाँ से चेंज कर देते हैं। माइक्रोफोन को यूज़ करते हैं इस बार ब्लू स्नोबॉल आइस, ठीक है। तो इसका मतलब यही है कि ब्लू स्नोबॉल आइस जो है वो पहले भी मैं यूज़ कर रहा था और अभी भी यूज़ ही कर रहा हूँ, मगर यहाँ पे ये जो एनवीडिया ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर है उसको मैं यहाँ से यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसको भी मैं यहाँ से क्लोज कर रहा हूँ और यहाँ से भी हम इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक है।
तो चलिए यहाँ पे रिकॉर्ड बटन के ऊपर क्लिक करके हम हमारे वॉइस को कैप्चर करते हैं। So hey everyone, Darshan is here and welcome back to the channel. I hope you all are doing well. तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, वॉइस क्लिप को हमने सक्सेसफुली रिकॉर्ड कर लिया है। चलिए अभी हम इसके अंदर कितना बैकग्राउंड नॉइज इसने कैप्चर किया है वो यहाँ पे हम सुनते हैं। So hey everyone, Darshan is here and welcome back to the channel. I hope you all are doing well. तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लियरली आइडिया लग चुका होगा कि एनवीडिया का ये ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर को यूज़ करने के बाद सिर्फ एक ही क्लिक से आप यहाँ पे अपना जो बैकग्राउंड नॉइस है वो बैकग्राउंड नॉइस को आप हटा सकते हैं अपने वॉइस क्लिप में से। सो आई होप ये वीडियो आपको जरूर से पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो के ऊपर लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए एंड कोई भी सुझाव है तो आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। एंड अभी तक अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके हमारी चैनल को भी एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। सो आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो until you do whatever you wanted to do and bye for now.